एक ग्लास। हाँ हेलो नमस्ते आदाब सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम वणक्कम एंड खम्मा गनी टू ऑल ऑफ यू। वेलकम टू टुडेज बातचीत सेशन। एज यू ऑल नो कि आज हम लोग कुछ कुछ बात करते हैं। ओके सो टुडेज टॉपिक इज हाउ डू यू चूज योर करियर, राइट? कैसे चूज करोगे, क्या व्हाट आर द थिंग्स व्हिच यू शुड कंसिडर? तो ऑल दोज थिंग्स मैं तुमसे बात करूंगा आज कि यार व्हाट इज नेसेसरी, हाउ यू कैन अप्रोच, व्हाट आर द थिंग्स व्हिच यू शुड व्हिच यू मस्ट which you must go through before you choose any career, है ना? कैसे, how do you find out your interest? तो वो सब बातें अपन लोग decide करेंगे आज। We will be talking about all of it, ठीक है? तो first once again welcome to today's बातचीत session again, and as you all know me, my name is Gopal Paliwal। तो चलो भाई चालू करते हैं। That first thing which you want for starting कि भाई you have to work very early, है ना? You have to work very from the very starting. The more early you start, the more you devote yourself towards your passion, the more you devote yourself towards a particular work, you will succeed more. है ना? ये सबको पता है। भाई सचिन तेंदुलकर started the coaching for cricket way early. समझ रहे हो? तो you know now कि सचिन he is like the god of cricket, but you don't know the years of hard work which he has spent on that. So that is always the case कि यार people will see your talent but they will never see your hard work, है ना? तो वो हमेशा होगा, but always be कि always think कि यार लोगों को hard work दिखे नहीं दिखे उससे मतलब नहीं है। It's all your part, your it's all your work upon yourself. If you're doing some hard work, you are doing on your skill, you are doing to improve yourself. समझ रहे हो? तो you have to start very early from it. तो अभी से अगर start करने के लिए अगर तुमको सोचना है तो फर्स्ट तुम्हें ये बात सोचनी पड़ेगी कि भाई वेयर, व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स, व्हाट आर योर वीकनेसेस, है ना? तो वो तुम्हें सोचना पड़ेगा कि यार व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स। कि सपोज इफ सपोज सब्जेक्ट वाइज इफ आई गो कि सर आई एम वेरी गुड एट फिजिक्स एंड मैथ्स, तो यू कैन ऑप्ट फॉर साइंस मैथ्स, है ना? तुम लोग इंजीनियर बन सकते हो। इफ यू आर वेरी गुड विथ मैथ्स यू कैन अगेन फर्दर गो फॉर कि भाई मैथमेटिक्स में ही प्रॉपर ऑनर्स करके आगे मैथ्स में यू कैन गो डू PhD इन मैथ्स। तो दैट पार्ट यू हैव टू डिसाइड कि हाँ वॉट इज योर स्ट्रेंथ, वॉट इज योर वीकनेस। अब ऐसा नहीं है कि सर आई एम वेरी बैड इन फिजिक्स, आई एम वेरी बैड इन मैथ्स, मगर मेरे को IIT करना है, देन यू विल इट विल रिक्वायर 10 टाइम्स ऑफ एक्स्ट्रा वर्क वॉट यू आर डूइंग टूडे, है ना? तो ऐसा नहीं कह रहा हूं कि इफ यू आर बैड एट फिजिक्स बैड एट मैथ्स सो यू कैन नॉट डू IIT। यू कैन डू इट, बट ऑब्वियसली यू हैव टू बी गुड एट इट एट सम पॉइंट। यू कैन नॉट बी सेइंग लाइक कि सर मेरे को नहीं आता, मेरे को नहीं आता, बट मेरे को IIT करना है। दैट इज नॉट पॉसिबल। इफ यू आर बैड एट इट नाउ, यू कैन वर्क एंड बी गुड एट इट। समझ रहे हो? यू हैव टू वर्क हार्ड ओवर इट। इट्स एज सिंपल एज दैट। इफ यू आर गुड इन योर सपोज SST, तो यू कैन चूज टू गो फॉर आर्ट्स, है ना? तुम लोग पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, if you are good at any languages you can go for that, hai na? If you are good at literature to uske bare mein socho. To jo bhi tumhara talent hai, music, hai na? If you are good at music to uske bare mein aur socho ki ha, how many times a day, like how many hours a day you can practice your music, what is your stamina, ki kitne time tak practice kar sakte ho, riyaz jo kehte hain, because music and this arts part mein jo bhi hai, music, painting, dancing, acting, all these things, they require a lot of hard work. Sports, they require a lot of hard work. Samajho? Studies, this is the only work in which you have to work the least. Matlab, padke ho jata hai, padne mein zyada mehnat nahi hoti hai, but in all the other general, in all the other fields, it takes a lot of effort. Trust me on this, ki baaki sab mein bahut mehnat hai. But the main thing is ki yaar, if you are passionate about anything na, it doesn't look like a mehnat to you. Samajh rahe ho? Padhai mein bhi agar if you are passionate about studies, it will not bother you much. If you are passionate about playing cricket, to wo tumko bother nahi karta utna. You like it, hai na? To wahi keh raha hu, hard work will come from inside if you are choosing something about which you are really passionate. तो उसके लिए फर्स्ट यू हैव टू फाइंड आउट व्हाट आर योर स्ट्रेंथ, व्हाट आर योर वीकनेसेस, ताकि यू विल नॉट हैव टू वरी अबाउट एनी सिचुएशन, बिकॉज यू नो दैट ओ I am very good at this, I will handle it. Do not worry, I will handle it. ठीक है? तो next part देखो कि भाई do what you love. एकदम serious ही बात है. Always do what you love. अगर कोई काम पसंद नहीं है and I will tell you कि नहीं नहीं बेटा करो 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 करो, तो one or two times you will do it under pressure, but after that you will be like कि sir please leave me, it is not my cup of tea. मैं इसे नहीं हो सकता, I am bored of it.
बट ऑन दी अदर हैंड इफ आई गिव यू सम वर्क इफ आई विल नॉट इवन गिव यू बट यू आर रियली पैशनेट अबाउट डूइंग इट यू विल नॉट बॉदर एंड यू विल कंप्लीट इट कि भाई करना है मुझे किसी भी तरीके से भाई सपोज एनी न्यू गेम विल बी देयर यू विल बी लाइक ना कि लेट्स कंप्लीट दिस गेम लेट्स कंप्लीट दिस गेम होता है ना नेटफ्लिक्स पे सीरीज देखते हो तो लेट्स कंप्लीट दिस सीरीज यार बिकॉज यू रियली लाइक इट वो मजे आते हैं उसमें बट सेम वे यू मस्ट बी लविंग समथिंग एज वेल है ना जो तुमको कैन प्रोवाइड यू अ करियर है ना कुछ तो है तो डू ऑलवेज वॉट यू लव जो अच्छा लगता है काम उसको करोगे तो यू विल डेफिनेटली सक्सीडेड है ना तो द ओनली वे टू डू ग्रेट वर्क इज टू लव वॉट यू डू लव वॉट यू डू इफ यू हैवंट फाउंड इट कीप लुकिंग दिस लाइन आई रियली लव इट दैट इफ यू हैवंट फाउंड इट कीप लुकिंग इट्स नॉट लाइक आई एम गुड फॉर नथिंग इट इज नेवर लाइक दैट यू ऑल आर गुड फॉर समथिंग ओके All of you, remember, you are not good for everything, right? And you are not good for nothing. You are always good for something. Always, we are always, all of us are good for something. So don't settle, keep looking at what you are good at and what you love to do. Okay? Then the next part, never let money to control you. Work for your passion. It gives you self-satisfaction and drive to success. Your path. अब देखो यार, बहुत easy तरीके से बोलता हूँ. मनी बहुत सारे बच्चे हैं और बहुत सारे लोग सोचते हैं कि सर फर्स्ट थिंग विल बी इन माइंड कि सर आई वांट टू गो इनटू आईआईटी कैन यू टेल मी विच आईआईटी गिव्स द हाईएस्ट प्लेसमेंट व्हाट व्हाई यू वांट आई वांट यू टू आस्क मी दैट सर विच ब्रांच आई शुड चूज आई एम इंटरेस्टेड इनटू द कोडिंग एंड ऑल सो शैल आई गो फॉर कंप्यूटर साइंस सर आई एम इंटरेस्टेड इन द मशीन्स शैल आई गो फॉर मैकेनिकल ऐसा सोचो ना कि भाई व्हाट इज योर इंटरेस्ट पैसा तो आ जाएगा समझ रहे हो देयर इज अ वेरी फेमस डायलॉग इन थ्री इडियट्स ना कि डोंट चेज द सक्सेस चेज क्या था यार चेज फॉर परफेक्शन ऐसा ही कुछ था आई फॉरगॉट सक्सेस झक मार के पीछे आएगी है ना डोंट चेज फॉर सक्सेस चेज योर हार्ड वर्क सक्सेस झक मार के पीछे आएगी समथिंग वाज देयर लाइक दैट वाज देयर है ना तो वही बात कह रहा हूँ बेटा कि पैसों को फॉलो नहीं करना है इफ यू आर गुड एट समथिंग एक बात बताओ यार सपोज कि आज बात करते हैं कि विराट कोहली को लेते हैं अब विराट कोहली इज अ क्रिकेट प्लेयर राइट अब अगर यू आर राइट नाउ लुकिंग एट विराट कोहली जस्ट गो 10 इयर्स बैक 15 इयर्स बैक व्हेन ही वाज जस्ट प्लेइंग क्रिकेट इन सम स्मॉल स्ट्रीट और कहीं पे प्रैक्टिस कर रहा है तो लोग उसको बोलते होंगे ना कि क्या क्रिकेट में पढ़ा हुआ है कुछ नहीं रखा हुआ है पढ़ ले जॉब कर ले ये कर ले वो कर ले बट ही वॉज वेरी फोकस्ड ऑन हिज पार्ट कि नो आई हैव टू डू समथिंग विद क्रिकेट I will do it. So he didn't listen to anything else. अब उसको ये भी तो डर होगा ना कि यार what if I don't get selected into Indian cricket team? What I will do with my life? Obviously it is there, right? That fear is always there. But he was pretty sure about it. He thought कि यार it is this way or no way. So he kept on going ahead without thinking about what money he is going to earn, क्या होगा क्या नहीं होगा. He just focused on his passion. And when you follow your passion, तो success तो झकमार के पीछे आएगी. I think now I've got the dialogue from three idiots. हैं? तो बस passion को follow करो, success तो आएगी ही आएगी. It will definitely be there. And Virat Kohli is an example. बाकी सबका भी example ले लो यार. All the big dancers, all the big actors, Shahrukh Khan को देख लो. He was also like no one knew ki how he will reach there. है ना? Elon Musk को देख लो यार. मतलब he kept on forcing. पहले PayPal किया, फिर ये Tesla, SpaceX. मतलब that guy is like real life Iron Man. समझ रहे हो? तो he is always chasing his dreams. यार what else? है ना? Chasing your dreams. अब एक बात बताओ. Sundar Pichai sir, he is like the CEO of Google now. तो अब वहाँ पहुँच चुके हैं. He is like at the highest level of his part. तो he was an IITian, right? तो he was not looking कि यार IIT कानपुर जाना है. जो मिला, he was satisfied with his branch. वहां पे किया एंड ही फॉलोड हिज वर्क प्रॉपरली एंड नाउ ही इज यू कैन सी वेयर ही इज राइट नाउ समझ रहे हो तो यार सक्सेस जो है ना इट्स ऑलवेज डिपेंडेंट ऑन यू पैसों के पीछे भागोगे कि यहाँ पे ज्यादा ऑफर मिलता है वहां ज्यादा ऑफर मिलता है कुछ नहीं होगा सर सीए में ज्यादा पैसा है कि इंजीनियरिंग में अरे बेटा लीव इट वेयर यू आर इंटरेस्टेड गो देयर समझ रहे हो तो ऑलवेज चूज योर पैशन एंड वर्क ऑन योर स्किल्स पैसा आ जाएगा पैसा आ जाएगा उसमें कोई टेंशन नहीं है ठीक है बेटा तो याद रखना अब दीज आर द पॉइंट्स व्हिच आई हैव टोल्ड यू बिफोर यू हैव टू यू विल फाइंड आउट योर पैशन कि यार पैसों के चक्कर में और उसने किया है मैं कुछ नहीं कर सकता ये सब चीजें नहीं सोचना है जस्ट फोकस ऑन समथिंग व्हिच यू लव टू डू एंड डोंट इंक्लूड द मनी ओवर देयर पैसा बाद में आते रहेगा फोकस ऑन योर स्किल ठीक है
अब यार इतना सक्सेस कम फ्रॉम इनसाइड ऑफ यू, तो व्हाट यू नीड टू डू, व्हाट यू नीड टू कीप इन योर माइंड टू बी मोटिवेटेड ड्यूरिंग दिस टाइम, दैट फर्स्ट थिंग सक्सेस कम फ्रॉम द इनसाइड ऑफ यू, ठीक है, नेवर गिव अप, नेवर गिव अप ऑन कीप ऑन ट्राइंग सो दैट समटाइम्स यू रीच इट, कभी गिव अप नहीं करना है, चलते रहना है, चलते रहना है, चलते रहना है, वन स्टेप एट अ टाइम, इवन इफ यू वॉक, सपोज देयर इज अ डिस्टेंस ऑफ 10 किलोमीटर, ओके, यू स्टार्टेड रनिंग एट द फर्स्ट, पहले तो एकदम भाग लिए एकदम अच्छा वाला, ओ हो हो 1 किलोमीटर पूरा भागा, उसके बाद में यू गॉट टायर्ड एंड यू आर स्लीपिंग ओवर देयर, बट अदर पर्सन इज वॉकिंग वन स्टेप एट अ टाइम, वन स्टेप एट अ टाइम, आई नो द टाइम विल बी मोर, बट ही इज नेवर स्टॉपिंग, वन स्टेप एट अ टाइम, वन स्टेप एट अ टाइम, ही इज मूविंग हिमसेल्फ, ही इज कीपिंग हिमसेल्फ मोटिवेटेड एंड इवेंचुअली ही विल रीच द पार्क. ये जो बंदा जो भाग के गया ना, हो सकता है आफ्टर 1 किलोमीटर ही थिंक की नहीं यार 1 किलोमीटर में दिस हैज हैपेंड, व्हाट आई विल डू फॉर 10 किलोमीटर, आई कैन नॉट डू इट, चलो लेट्स गो बैक, विल नॉट वॉक दैट मच, बट द अदर पर्सन हु इज ट्रैवलिंग वन स्टेप एट अ टाइम, ही इज ओनली फोकसिंग कि हाँ आज क्या करना है, व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप, ही विल इवेंचुअली रीच देयर. तो हमेशा सक्सेस कम्स फ्रॉम इनसाइड ऑफ यू, वन स्टेप एट अ टाइम, कीप ऑन मूविंग इन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन, यू विल रीच योर डेस्टिनेशन. समझ रहे हो, बिलीव इन योर सेल्फ, बहुत ऑब्वियसली बात है, बिलीव करना पड़ेगा अपने अंदर, ऐसा नहीं है कि पूरी दुनिया बोल रही है कि धोनी की स्टोरी यू हैव हर्ड ना, कि यार ही वाज लाइक अ टीसी वहां से कहां, तो इट्स नॉट अ ड्रीम, इट्स हिज हार्ड वर्क. आई रियली हेट इट व्हेन पीपल से कि ही इज लकी, ही इज वेरी लकी एंड इट्स हिज लाइफ इज लाइक अ ड्रीम. भाई यू डोंट नो द हार्ड वर्क बिहाइंड दिस लाइफ व्हाट ही हैज डन, उसको कभी अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हो, समझ रहे हो. तो हमेशा अपने में बिलीव करो, सेल्फ मोटिवेट योरसेल्फ टू अक्वायर दैट स्किल so that you will succeed in your life, है ना? Be strong in the hard situation also. अपने आप को ये बोलो कि यार if I have walked this far, I cannot go back. I have to move ahead. I have to move forward. Keep moving ahead. Keep moving ahead. Keep moving forward. याद रखना एक मोटो. When armies go to battle ना उनका होता है keep moving ahead. आगे बढ़ते रहो. पीछे नहीं, आगे बढ़ते रहो. ठीक है? Then you should be self-aware, self-confident and self-disciplined. Obviously, you should be, right? Then only you'll be having this part ki, haan, jo main kar raha hoon, sahi kar raha hoon. Although, at sometimes you'll be feeling like, ki, yaar, kya pata kuch hoga ya nahi hoga, but chhodo usko. Whatever you're doing, you will get at it. Theek hai? Opportunities ke liye wait nahi karna hai. Chase them. Ki, yaar, kuch na kuch to, matlab aisa nahi hai ki, until someone comes to me and offer me a job, I will not do anything about it. या फिर मेरे को किसी ने बताया नहीं कि ये करना है. व्हाई यू आर वेटिंग फॉर एनीथिंग यार, स्टार्ट प्रिपेयरिंग फ्रॉम नाउ, व्हाटएवर यू वांट टू डू, मेक अ प्लान, मेक अ प्लान, देयर शुड बी अ प्लान रेडी, उसको प्लान करो क्या करना है क्या नहीं करना है. आई एम नॉट सेइंग कि आज के आज जाके आईआईटी का एग्जाम दे दो या आज के आज जाके जॉब्स के लिए अप्लाई कर लो, नॉट सेइंग दैट, एटलीस्ट मेक अ प्लान व्हाट यू नीड टू डू, कि हाँ ग्रेड 10th तक मुझे ये करना है, 12th में मुझे ये करना है, आफ्टर दैट आई वॉन्ट टू गो इन दिस स्ट्रीम, मेरे को ये करना है, ये एटलीस्ट मेक अ प्लान, राइट, मेक अ प्लान, बिजनेस करना है क्या करना है, व्हाटएवर इट इज, just make a plan for it and try to evolve yourself according to that plan and make your skill set correct, theek hai, and again beta, that's all up to you where you go in your life, you will not have anyone else to blame, so keep the whole, take the whole responsibility of your life, jo karna hai puri responsibility lo uski, aisa nahi hai ki are papa ne bol diya tha mere ko IIT karne ke liye, mere ko to karna hi nahi tha, nahi karna tha to kyun kar rahe ho, पापा ने बोलते मेरे को सीए करना था, पापा ने मेरे को बोलते डॉक्टर करना था, अगर नहीं करता तो आज ये होता वो होता, क्यों कर रहे हो फिर, टेक द होल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ योर लाइफ, मेक एन इन्फॉर्म्ड डिसीजन, ओके, मेक एन इन्फॉर्म्ड डिसीजन कि हाँ क्या करना है, डिस्कस इट विद योर पेरेंट्स, टेल देम कि आई वॉन्ट टू डू दिस, वॉट कैन बी डन, ऐसा नहीं है कि रेबल बन जाओगे, हाँ मैं नहीं करूंगा, आस्क देम, डिस्कस विद देम, टेल देम योर व्यू पॉइंट्स, दे विल ऑल्सो अंडरस्टैंड इट, यार दे आर योर पेरेंट्स, दे विल ऑलवेज अंडरस्टैंड इट, सो डिस्कस विद देम, ask them what I want in my life, I have thought of this, what do you think about it, tell them what, if they have any doubts, keep working on your skills, तो वो सब चीजें करते रहो, okay, so that is all is required, ठीक है, तो बेटा ये चीजें बहुत जरूरी है, now in a day you cannot achieve कि एक आज के आज वीडियो देख के नहीं मिल जाएगी, क्या करना है, keep looking for it, कुछ ना कुछ, कुछ लोगों को पता होगा already what they want to do, तो keep working in this direction, those who don't know what to do, कोई बात नहीं, ढूंढते रहो, कुछ ना कुछ मिल जाएगा, okay, so that's the, all the point of being motivated. You are always good at something. You are always good at something. ठीक है बेटा? तो this is it. Thank you so much. मजा आया होगा. I hope all of you कि यार थोड़ी बहुत बातें हुई हैं. ठीक है? चलो यार, thank you so much. मजा आया तो don't forget to subscribe, like कर देना वीडियो को and see you soon. Bye bye. Sayonara. Okay, चलो bye bye.